स्पाइडरमैन को नहीं जाने दूंगा। अरे मुझे जोर की पोटी आई है, जाने दो। छी छी भागो जल्दी। मुझे भी जोर की पोटी आई है। छी तू भी भाग जल्दी। हल्क भैया तुम्हारा क्या हाल है? अभी कुछ नहीं, जोर की पोटी लगी है, बस जाने दो। ठीक है जाओ। क्या हाल है बिल्ली मौसी? हमारा हाल बढ़िया ना है। टोनी भैया क्या बात है, सबका हालत खराब है। हाँ भैया मेरी भी हालत खराब है। ओहो तब तो पूरा दिन खराब हो गया। मुझे भी जाने दो अंकल। ठीक है बेटा आराम से जाओ। देखो देखो अंकल, मेरे पीछे वाला ही सबके खाने में जमाल गोटा मिलाया है। अच्छा बेटा अभी मैं इसकी खबर लेता हूँ, मगर आगे देखने से पहले। बेटा मुझे इग्नोर मत करना, और जो लोग अपने मम्मी पापा से प्यार करते हैं उन्हें एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्रों को शेयर करना होगा। मेरे बेटे जाते जाते कमेंट बॉक्स में सरस्वती माँ लिखते जाना।